नमस्कार दोस्तों, आज हमारे मुर्गी का 8वां दिन है। ये रहा। हाँ बेटा, हाँ बेटा, काला मुर्गी भी आया है इस बार। आता है कभी कभी। आज ये 8वां दिन है मुर्गी का। हाँ बेटा, वो है। मेरी बेटी मेरा मदद करते हुए ना बेटा, ना ना ना, आराम से आराम से। हाँ बेटा, हाँ तो देखो जमा हो रहा है, जमा हो रहा है। जमा नहीं होने देना। वाह वाह, जमा नहीं होगा, जमा नहीं करना है, जमा नहीं। थोड़ा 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 इसको।